हाय एवरीवन, वेलकम टू द चैनल। तो आज हम बात करने वाले हैं वासा अवलेह प्रिपरेशन के बारे में। अवलेह यानी कि एक पेस्ट होता है, जैसे आप सबने च्यवनप्राश खाया होगा, वो एक अवलेह ही है। वासा अवलेह मीन्स है वासा प्लांट की एक प्रिपरेशन है, जिसे वासा अवलेह बोल दिया गया है। इसके बेनिफिट्स के बारे में हम आगे बात करेंगे। तो इसकी प्रिपरेशन के बारे में हम बात करते हैं। जैसा कि नेम से क्लियर है कि इसके लिए हमें चाहिए वासा प्लांट, उसके लीव्स हमें चाहिए इस प्रिपरेशन में, चीनी यानी कि शुगर, पिपली, इंग्लिश में इसे लॉन्ग पेपर भी बोलते हैं, घी, शहद या फिर हनी। अब इसके लिए सबसे पहले हम वासा प्लांट्स की लीव लेंगे और उसको अच्छे से वॉश करेंगे। वॉश करने के बाद हमें एक इमाम दस्ता लेना है और उसमें इस पत्तियों को अच्छे से कूटना है, इसे बारीक कर देना है। इसके बाद हम एक पतीला लेंगे और उसमें 8 गुना पानी लेंगे। अब हम क्वाथ बनाने जा रहे हैं, यानी कि सिंपली इन पत्तियों को हमें लीव बॉईल करना है, सो दैट इसके जो एक्टिव प्रिंसिपल है वो अच्छे से इसमें आ जाए। क्वाथ का मतलब होता है कि इसमें हमें 8 गुना पानी लेना होता है उसके ओरिजिनल वेट से। तो इसे कुछ देर के लिए लो फ्लेम पर रख दें। जब ये क्वाथ बन जाए तो इसे छलनी से छान लें। आप यहाँ कॉटन का कपड़ा भी यूज कर सकते हैं। छानने के बाद जो रिजल्ट हमें मिलता है उसमें अब सबसे पहले चीनी डालें और 2 तार की चाशनी बनाने के लिए इसे स्टोव पर रख दें। चाशनी जब बन जाए तो फिर इसमें पिपली का पाउडर ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब थोड़ा सा एक कटोरी में घी लेना है और उसे तपाना है। जब ये मेल्ट हो जाए तो फिर इसे इस चाशनी में घी को डाल लें और अच्छे से उसे मिक्स करें। फिर थोड़ा ठंडा होने के बाद इसमें थोड़ा सा शहद ऐड करना है। ध्यान रहे कि गर्म रहे तो हम शहद इसमें ना ऐड करें, थोड़ा जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पे हो तो ही हम इसमें शहद को ऐड करें। एंड नाउ मिक्स इट वेल। And this is the final result. So now this is ready and we can store it in boxes now. So now let's talk about its benefits. So Vasavle is very useful in treatment of respiratory disorders like asthma, cough, bronchitis, tuberculosis. Also it possesses antimicrobial property and it's for good for abdominal pain and fever. वासावले के सेवन से पुरानी खांसी, जीर्ण खांसी, गले में खराश, ठंड लगना, इन सब से लाभ मिलता है। छाती में जमा पुराना कफ ढीला होकर बाहर निकल आता है। So I hope this video would be of great use to you. So thank you so much for watching and don't forget to subscribe our channel.